بسم الله الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین ہمارا آج کا موضوع ہے وائی اسٹوڈنٹس فیل ان سی ایس ایس واٹ از سی ایس ایس اینڈ واٹ آر دا ٹیکنیکس اینڈ اسٹریٹجی وچ کین ہیلپ یو ٹو گو تھرو دس امپورٹنٹ ایگزامینیشن سب سے پہلے ناظرین بات تو میں یہ کروں گا آپ کا کیا ڈٹرمینیشن لیول ہے آپ کے اندر کس حد تک یہ خواہش موجود ہے کہ آپ سی ایس ایس کرنا چاہتے ہیں دراصل آپ کی خواہش کی مقدار ہی اس بات کا تعین کرے گی کہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں کہ نہیں اب دیکھیں یہ کتنی آسان بات ہے اور کتنا آسان کام ہے کہ اتنے اہم اور اتنے زندگی میں آپ کی قسمت بدلنے والے اگزام کا تعلق آپ کی خواہش کی مقدار اور اس کی اسٹرینتھ پر منحصر ہے کہتے ہیں کہ بیسیکلی یور ڈٹرمینیشن ڈٹرمنز دا لیول آف یور سکسیس تو پھر اپنے اس ڈٹرمینیشن لیول کو ناپ لیں اور پھر اپنی مستقبل کے بارے میں پیشین گوئی کرنے کے قابل ہو جائیں آپ لوگ کے لیے یہ سیشن میں نے اس لیے کیا کہ کچھ لوگ ایسے دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں جن کے لیے لاہور یا اور ایسے بڑے شہروں میں آنا مشکل ہے اور اتنا زیادہ پیسہ لگانے کے لیے ان کے لیے مسئلہ ہے تو ان کی یہ مکمل ہیلپ آؤٹ ہے اور میں آپ کو یہ بڑے اعتماد سے یقین سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو یہ سیشن سن لے گا اور جو امپورٹنٹ چیزیں ان کو نوٹ کر لے گا تو وہ یقیناً اس امتحان میں کامیاب ہو سکتا ہے میں اس اعتماد سے اور جس بھروسے سے یہ بات کر رہا ہوں اس کی ریزن یہ ہے کہ آئی مائی سیلف کوالیفائڈ دس ایگزامینیشن بینگ جسٹ اے سیکنڈ کلاس گریجویٹ فرام پاکستان اور اگر میں اردو میڈیم سے اور سیکنڈ کلاس میں ہو کر یہ امتحان پاس کر سکتا ہوں تو میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ بھی یہ امتحان پاس کر سکتے ہیں لیکن چند ایک چیزیں ہیں جن کو آپ نے ملحوظ خاطر رکھنا ہے وہ آپ کے سامنے آج میں پیش کرنا چاہتا ہوں اور یہ پورا ایک کمپینڈیم ہے یہ ایک پورا خاکہ ہے جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور یہ آپ کی کامیابی کی ضمانت ہوگا سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ سی ایس ایس ایک کلچر ہے ایک خاص مزاج رکھتی ہے جب تک آپ اس مزاج میں خود کو نہیں ڈھالیں گے تو یہ آپ امتحان پاس نہیں کر پائیں گے مثال کے طور پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ذہین بڑے انٹیلیجنٹ لوگ بڑے مارکس لیتے ہیں لیکن ایک سبجیکٹ میں فیل ہونے سے سارا سی ایس ایس فیل کر لیتے ہیں ایک اسٹوڈنٹ کو میں جانتا ہوں میرے پاس آتے تھے تو وہ بہت اچھے مارکس لیے اگر اس کے سارا ایگریگیٹ جمع کریں تو وہ پاکستان کے ٹاپ 10 میں آ سکتے تھے لیکن ایک پیپر میں 36 مارکس لینے سے کمپلسری پیپر میں تو وہ ہی واز آؤٹ آف سی ایس ایس تو گویا کہ سب سے بڑی چیز ایک بیلنس کا نام ہے توازن کا نام ہے جو ہم نے اپنے مزاج میں پیدا کرنی ہے ہم نے اپنی کمزوریوں اور اسٹرینتھ کا انالیسس کرنا ہے اور جن ایریاز میں ہم ویک ہیں ان پر ہم نے زیادہ فوکس کرنا ہے زیادہ توجہ کرنی ہے تاکہ اس میں ہم ناکام نہ ہو سکیں اور جو ہماری اسٹرینتھ ہیں جو ہمارے اسٹرانگ پوائنٹس ہیں ان کو ہم نے اتنا آگے لے کے جانا ہے کہ یہ کمپیٹیٹو ایج بن جائے ہمارا دوسروں پر اور ہمارا ایگریگیٹ بنانے میں یہ معاون ثابت ہو اس کو ہم انگلش میں سواٹ انالیسز بھی کہتے ہیں اسٹرینتھ ویکنیسز اپارچونیٹیز اینڈ تھریٹس یہ ہماری ڈیلی لائف میں بھی یہ انالیسز ہم کرتے رہتے ہیں کہ ہم اپنی کمزوریوں پر اور خامیوں پر کیسے قابو پائیں اور ہماری جو صلاحیتیں ہیں اور جو اسٹرانگ پوائنٹس ہیں ان سے ہم نے بہتر کیسے فائدہ حاصل کرنا ہے اب اگلی بات یہ ہے کہ یہ جیسے میں نے عرض کیا کہ ایسی ابلیٹی کا نام ہے جس کو ہم بیلنس کہتے ہیں
तो हाँ, आपने अपने मिजाज में एक तवाजन बैलेंस पैदा करना है। और बात का आगाज हम करते हैं, स्टार्ट करते हैं सब्जेक्ट सिलेक्शन से। अक्सर देखा गया है कि हम सब्जेक्ट जो है वो दूसरों के कहने पर या दूसरों की राय को बहुत अहमियत देते हुए सिलेक्ट करते हैं। इस चीज़ से मुझे वैसे इत्तेफाक नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि फलां सब्जेक्ट बड़े स्कोरिंग है, यकीनन स्कोरिंग होते हैं और कुछ कम स्कोरिंग होते हैं, इस बात में थोड़ा सा वजन तो है, लेकिन इसको मुकम्मल तौर पर दूसरों से पूछकर सब्जेक्ट सेलेक्ट करना मैं समझता हूं कि एक मुनासिब स्ट्रेटेजी नहीं है। सबसे अच्छी स्ट्रेटेजी ये है कि आपने ये देखना है कि आपके मिजाज के मुताबिक, आपके रुझान और एप्टीट्यूड के मुताबिक कौन सा सब्जेक्ट है, आपकी बैकग्राउंड के हवाले से कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। देखिए, आपने सारी ज़िंदगी एक खास सब्जेक्ट पढ़ा है, खास डिसिप्लिन में आपने स्टडी की है, तो उसकी वोकैबुलरी, रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन, उसकी बैकग्राउंड, उसकी गहराइयाँ आपके जहन में ज़्यादा बेहतर तौर पर मौजूद होती हैं। लिहाजा उससे मिलता जुलता या वही सब्जेक्ट आप ऑप्ट करते हैं ऑप्शनल में, तो साफ जाहिर है कि आपके पास उसकी इतनी वोकैबुलरी होगी या टर्मिनोलॉजी होगी या उससे उस टर्मिनोलॉजी को यूज करते हुए आप कंफर्ट फील करेंगे, आप में फ्लुएंसी होगी, आप में स्पीड होगी, आप लोग दूसरों की निस्बत ज्यादा लिख पाएंगे और एग्जामिनर बड़ी आसानी से समझ लेता है कि स्टूडेंट का इस पर कमांड है या ये ऑल टूगेदर इसके लिए एक नॉवल सब्जेक्ट है, एक नया सब्जेक्ट है, इससे बात नहीं बन रही, इसके पास रेलेवेंट वोकैबुलरी नहीं है, टर्मिनोलॉजी नहीं है, वो अल्फाज नहीं है जो बरजुस्ता और मुनासिब वक्त पर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करने होते हैं। ये वीकनेसेस उसको फौरन पता चल जाती हैं और फिर आपके पास वो मार्क्स नहीं आते। मुमकिन है उस सब्जेक्ट में दूसरों को जो आए हैं मार्क्स, उसके उसकी अपनी बैकग्राउंड है, उसकी अपनी स्टडी है, उसका नॉलेज है, उसकी उसका एक्सपोजर है। तो आपका जब एक्सपोजर नहीं है तो फिर आपको तो वो चीज़, वो रिजल्ट नहीं मिलेगा जो लोगों को मिल रहा है। तो एक तो ये चीज आपने पेश नजर रखनी है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी दूसरा ये है कि जो सवाल पूछा जाए उस को बहुत अच्छी तरह आप स्टडी करें। आप देखें कि पूछा क्या गया है, आपका जवाब अगर रेलेवेंट ना हुआ तो फिर साफ जाहिर है कि आप सारे सारे आंसर पर क्रॉस लग जाएगा। तो लिहाजा एक बार नहीं, दो बार, तीन बार, चार बार क्वेश्चन को स्टडी करें, देखें कि उसमें पूछा क्या गया है। तो लिहाजा इसको कहते हैं कि जो रेलेवेंस है वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरी बात के कुछ लोग कहते हैं जी ज्यादा लिखो। ज्यादा लिखने से देखें मार्क्स का तल्लक रेलेवेंस से होता है, मार्क्स का तल्लक मुनासिब डेटा डालने से होता है, मार्क्स का तल्लक उसमें इफेक्टिवनेस क्रिएट करने से होता है। इफेक्टिवनेस क्रिएट होती है जब उसको आप लॉजिकली रैशनली एनालाइज करें। अच्छा, उसमें रेफरेंसेस डालें, उसमें इंटरनेशनल ऑथर्स, इंटरनेशनल जो किताबें हैं, इंपॉर्टेंट लोग हैं जिन्होंने उस सब्जेक्ट पर बातें की हैं, उनके रेफरेंस डालें, तो गया आप अपनी बात को फोर्टिफाई करें, स्ट्रेंथन करें, मजीद लॉजिकल और रैशनलाइज बनाएं, उसमें जान पैदा करें हवाले डालकर। तो ये चीजें, बेशक आपका नुक्ता नजर कुछ भी हो, ये जरूरी नहीं है कि आपका नुक्ता नजर एग्जामिनर के नुक्ता नजर से इत्तफाक कर रहा हो। बात यह है कि जो भी आप बात कर रहे हैं वो बात मुनासिब दलाइल के साथ हो रही हो। इसलिए दुनिया में मुख्तलिफ नुक्ता नजर जो है वो अप्रिशिएट होते हैं कि जी उसने बात बड़ी दलील से की है। जैसे कहते हैं ना, दुनिया में कैपिटलिज्म अपनी अफादियत रखता था, सोशलिज्म कम्युनिज्म अपनी रखता था, दोनों ने अपना अपना निजाम चलाया, लोगों ने फॉलो किया। अगर कोई बंदा क्रिटिसाइज करता है तो फिर दलाइल की रोशनी में इस चीज को क्रिटिसाइज करता है। दूसरी बात यह है कि जब आप अटेम्प्ट कर रहे होते हैं क्वेश्चन, तो फिर आप बार बार देखें क्वेश्चन की तरफ जाएं कि कहीं आप डाइग्रेशन में तो नहीं चले गए, कहीं आप असल मौजू से तो नहीं हट गए, क्योंकि ऐन इम्कान होता है कि बंदा लिखते वक्त असल मौजू से उसकी रवानी में या जैसे जैसे ख्यालात आ रहे हैं तो थोड़ा सा उससे परे हट जाता है, दूर चला जाता है। तो हम ये करते हैं कि सवाल को देखते रहते हैं, पर्टिकुलर ऐसे में खासतौर पर कि ऐसे को बार बार जब आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, चलते जा रहे हैं, तो फिर देखें कि पूछा क्या गया है, ताकि आपका तल्लक रेलेवेंस, आपका उससे
उससे आप दूर ना हट पाए जो चीज पूछी गई है। और फिर ये है कि जैसे मैंने अर्ज किया कि लंबा लिखना कोई ज्यादा जरूरी नहीं है, बात ये कि प्रिसीजन हो, एक्यूरेसी हो। और ये चीज एग्जामिनर भी चाहता है कि उसे भी इररेलेवेंट डिटेल में ना उलझाया जाए, उसको भी इररेलेवेंट चीजें ना पेश उसके सामने की जाए, वो जो चाहता है और इख्तसार के साथ उसके सामने पेश की जाए। क्योंकि ये प्रिसीजन है, ये भी एक आर्ट है और बेहतरीन स्ट्रेटेजी है कि कम लिखा जाए। हम तो ये कहते हैं कि जब आप जवाब लिख रहे हैं तो कोशिश करें कि डिस्क्रिप्टिव होने की बजाय बुलेट्स देकर पॉइंट लिखते जाएं, ज्यादा से ज्यादा नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, नंबर ना भी लिखें, आप जस्ट एक बुलेट लगाएं, आगे बात कर दें मुख्तसर, जो कनेक्टिंग वर्ड हैं या थोड़े से इलैबोरेटिव चीजें हैं उनको अवॉइड करें, फायदा कोई नहीं है। जो जानदार चीज है, जो असल मटेरियल है, जो असल चीज पूछी जा रही है, उसने वो देख ली तो आपका काम हो गया। इससे ये है कि आप बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन थोड़े वक्त में दे सकते हैं। बाब, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल अपनी दे देता हूं। मैंने जब ऐसे अटेम्प्ट किया तो वुड यू बिलीव, मैनी पीपल डोंट बिलीव इट, जब मैं बताता हूं कि मैंने 3 घंटे में आई रोट जस्ट 6 पेजेस ऑफ द आंसर शीट, 6 पेजेस। और जोर मैंने किस चीज पर रखा, एक तो इंग्लिश की एक्यूरेसी रहे, एक मैं टू दी पॉइंट रेलेवेंट रहूं, और मैं एक लॉजिकल और रैशनलाइज हूं और दलायल दूं जो कि एन उसको मौजू को हिट कर रहे हूं। तो बेशक मेरे पास 3 घंटे हैं तो मैं थोड़ा लिखूं लेकिन काम की बात लिखूं। वुड यू बिलीव कि जनाब अल्लाह ताला ने मुझ पर मेहरबानी की, माय स्कोर वाज 70% इन द एसे। उसने मुझे इतना हौसला दिया कि जनाब मैंने जो, हालांकि मेरा इंग्लिश वीक पॉइंट महसूस करता था मैं बीइंग फ्रॉम उर्दू मीडियम कल्चर, तो फिर मैंने एक किताब लिख डाली सिलेक्शन ऑफ कंपेटिटिव एसेज फॉर सीएसएस। तो उसने मुझे इतना हौसला दिया, मुझ में इतना कॉन्फिडेंस क्रिएट कर दिया। तो बात यह है कि आपने जो आपका सब्जेक्ट है, जो मिजाज है, अब ऐसे की चलो बात चल पड़ी है तो ऐसे भी सिलेक्ट, जब आप देखें ना वैरायटी ऑफ ऐसे आपके सामने आते हैं, मिसाल के तौर पर 8 या 10 टॉपिक आपके सामने, इसलिए वैरायटी रखी हुई है कि स्टूडेंट्स वेरीड बैकग्राउंड से होते हैं। तो आपने देखना यह है कि ऐसे सिलेक्ट करते वक्त अपनी बैकग्राउंड से लें, आपने सारी जिंदगी जिन चीजों को पढ़ा है, जो आपका रुझान है, जिसमें आपका शौक है, कुछ आपके हॉबी से मुतल्लिक है, क्योंकि उसमें टर्मिनोलॉजी, इंफॉर्मेशन, डेटा आपके पास बहुत ज्यादा होगा और आप में फ्लुएंसी होगी, वही बात की स्पीड होगी, आप ज्यादा अच्छा लिख पाएंगे और एतमाद से लिख पाएंगे। ये एतमाद झलकता है आपके आंसर से, झलकता है। तो लिहाजा अपने कोशिश करें कि अपने फील्ड से लें। अगर आपके पास 2-3 ऐसे सपोज हैं, आप 8 में से 2 ऐसे आप समझते हैं या 3 है कि 2 अटेम्प्ट कर सकते हैं, तो वहां मैं अक्सर ये मशवरा देता हूं कि आप वो करें जो आप महसूस करें कि अदर्स आर नॉट अटेम्प्टिंग दैट। क्योंकि जो बहुत कॉमन ऐसे है, ज्यादा स्टूडेंट उसी को अटेम्प्ट करेंगे। तो आप देखेंगे जब आप इक्वली गुड हैं 2 और 3 में, तो फिर आप देखें कंपैरेटिवली कौन सा ऐसे है जिसको आम स्टूडेंट टच नहीं करेगा, तो आप उसको करें, वो एग्जामिनर को अच्छा लगेगा, उसके लिए इंटरेस्ट जनरेट करेगा। और पर्टिकुलरली आई डिड माई सेल्फ, क्योंकि मेरा ये एक्सपीरियंस है, मैं सारी बातें आपको अपने एक्सपीरियंस की वजह से कर रहा हूं। फिर ये है कि जब आप तैयारी कर लें, आपने कुछ बना लिया है, तैयारी कर ली है और कुछ आंसर, तो बेहतर है कि कुछ आंसर आप किसी अच्छे टीचर को चेक करवा लें, तो अवेलुएट करवा लें खुद को, और ये एवेलुएशन आपको बहुत आपके लिए मुफीद होगी। और गाइडेंस लेते वक्त तो कम से कम ऐसे टीचर से गाइडेंस जरूर लें जिसने सीएसएस किया हो, इसलिए कि जो दूसरे टीचर्स हैं वो अपने सब्जेक्ट में तो बड़े कॉम्पिटेंट हो सकते हैं, और लेकिन जो सीएसएस का कंपल्सरी एरिया है और जो उसका अपना मिजाज है, उसको सीएसएस क्वालिफाइड बंदा बेहतर समझता है कि क्या चीजें रिक्वायर्ड हैं और इनको कैसे पेश किया जाए। और यही चीज फिर इंटरव्यू में भी रिफ्लेक्ट होती है, वहां भी एक खास पर्सनैलिटी जो है, जो ज्यादा अपीलिंग होती है उनके लिए, वो किस तरह बड़ी कॉस्मोपोलिटन और जामे और बैलेंस्ड और बड़ी कंपोज्ड पर्सनैलिटी और
ऑल एनकम्पासिंग, जो हर चीज़ों को, हर यानी किसी तस्वीर के जो जितने भी रुख बनते हैं उनको पेश नज़र रख कर और उसको उसको बयान करके अपना नुक्ते नज़र पेश करना, तो ये एक ब्यूटी है आपकी रिटन लैंग्वेज में भी और स्पोकन लैंग्वेज में भी। आप कभी बात करना चाहें या लिखना चाहें तो फिर यह है कि उस पॉइंट पर जितने मुख्तलिफ नुक्ता है नज़र मौजूद हैं तो बेहतर है कि आप बताएं कि जी इस पर यह भी कहा गया है, इसके बारे में ये भी कहा गया है, इसको यूं भी समझा गया है, कुछ लोग इससे एग्री करते हैं, कुछ यूं डिसएग्री करते हैं, ये सारा बताने के बाद कहें लेकिन मेरा नुक्ता नजर ये है और ये क्यों है, ये इस वजह से है। तो दैट इज द बेस्ट वे टू एनालाइज थिंग्स। फिर ये है कि जब आप रेफरेंसेस दें तो उसमें बेहतर है, मैं समझता हूं कि इंटरनेशनल बुक्स और इंटरनेशनल ऑथर्स के आप रेफरेंस दें। ये आप ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि मैं कोई पाकिस्तानी ऑथर्स के खिलाफ हूं, लेकिन मेरा तजुर्बा कहता है कि जो रिसर्च इंटरनेशनल लेवल पर हुई है, जो जो जितने अच्छे राइटर्स दुनिया में मौजूद हैं बाहर की दुनिया में, तो हमें कोई इसमें कंजूसी नहीं करनी चाहिए और खुले दिल से उनको एक्सेप्ट करना चाहिए और उनको रेफर करना चाहिए। और जहां डेटा आप मेंशन करने की जरूरत है, अब डेटा जो है डेटे का तलक ऑथेंटिसिटी से होता है, तो लिहाजा आसान तरीका ये मैं समझता हूं कि जब आपने डेटा देना है कोई, तो आप ये वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ है, इसी तरह यूनिसेफ है, यूनेस्को है, इसके इसके आप रेफरेंस दें। इन इन इन्होंने एनालिसिस किए हुए हैं, इन्होंने रिसर्च की हुई है, हर साल ये छापते हैं, हर मुल्क के बारे में छापते हैं, तो उसका ये ऑथेंटिक अच्छा रेफरेंस होगा। और फिर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को तो पर्टिकुलर स्टडी करें कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है, पिछले सालों में कहाँ था, अब कहाँ है, गोया के ग्राफ हमारा तरक्की के लिहाज से किधर को जा रहा है, इंडिया वीजा भी हमारा हमसाया है, उसके साथ हम कंपैरिजन में रहते हैं, तो वेयर इंडिया स्टैंड, या साउथ एशिया में वेयर पाकिस्तान स्टैंड, नेपाल भूटान की क्या पोजीशन है, श्रीलंका, इसी तरह लिटरेसी रेट के हवाले से आपकी ये फिंगर टिप्स पर चीजें हों कि जी एजुकेशन लेवल, लिटरेसी लेवल इन मुल्कों में क्या है और पाकिस्तान का क्या है, तो ये चीजें वहां आप जरूर पेश करें। और फिर ये है कि जब आप बात करें, क्योंकि मैं बिलीव करता हूं कि ब्रेविटी, जैसे मैं अर्ज करता हूं कि ब्रेविटी द सोल ऑफ विट, आपकी जानत का ताल्लुक इस बात से है कि आप एक बात को मुख्तसर अल्फाज में एक अच्छे तरीके से कैसे बयान कर सकते हैं, तो इन्फोग्राफिक्स और मैप्स पर थोड़ा आप अबूर हासिल करें। इन्फोग्राफिक्स ये है कि आप, जैसे मैंने कहा, डेटा एक शक्ल है, दूसरा जो जो मैप है, जो ड्राइंग है किसी चीज की, आप अगर जैसे मिसाल के तौर पर साउथ एशिया पर क्वेश्चन है, तो आप साउथ एशिया का मैप आपको आना चाहिए, इसके सारे 8 मुल्क आपको इसको ड्रा करना, कोई आपको ये प्रैक्टिस आप करें तो आसानी से आप कर सकते हैं। लाइक वाइज अगर आप शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को टच कर रहे हैं, जो कि मैं समझता हूँ कि इम्पोर्टेंट अलायंस है इस वक्त, चूंकि पाकिस्तान भी उसका मेंबर बन गया है, तो उसके भी आप जो 8 मेंबर हैं, तो आपको उसको ड्रा करना आपके लिए आसान होना चाहिए। तो ये चीजें आपको एक्स्ट्रा 5 मार्क्स दे देते हैं। ये मैं आप अर्ज करूं कि ये एक्स्ट्रा 5 हैं जो आपको सीएसएस करवाते, क्योंकि सीएसएस एक कंपेटिटिव एग्जाम है। अब 12,000 स्टूडेंट में से 250 ने क्वालिफाई करना है, तो आप अंदाजा करें ये कितना टफ बन जाता है। लेकिन ये इतना टफ भी नहीं है, इस एंगल से मैं कहता हूं कि जितने इसके रिवार्ड्स और डिविडेंड्स आपको मिलने हैं फ्यूचर में, आप उसका तस्वर नहीं कर सकते। अगर आप 28 साल की एज में 17 ग्रेड में एंटर हो जाते हैं, तो यू आर रिटायरिंग इन द 22nd ग्रेड, सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। आप किस और किस इंपॉर्टेंट आप एक एनवायरमेंट में आप चले गए और आपकी कितनी उसमें वैल्यू और इज्जत बनी। और इन्वेस्टमेंट क्या है, जैसे मैंने अर्ज किया, इन्वेस्टमेंट चंद किताबें हैं जो कि अच्छी किताबों की स्टडी है और अच्छे लोगों से थोड़ा सा इंटरेक्ट करना है। ये बेशुमार दुनिया मेहनत करती है कारोबार में, आपसे भी ज्यादा करती है, और मैं समझता हूं उतने उसके मफादात शायद वो हासिल नहीं कर पाते जितना ये चंद किताबें पढ़कर सादा इंग्लिश में अपने ख्यालात को बयान कर देने का नाम ही सीएसएस है। तो ये कोई डिफिकल्ट इंग्लिश लैंग्वेज की भी जरूरत नहीं है, सादा इंग्लिश लैंग्वेज, अंडरस्टैंडेबल, जो आप बात कर रहे हैं आपको बात करनी आती हो, आपको समझाना आता हो, दूसरे
ये नहीं है कि बहुत लिटरेरी हाई आल्टीट्यूड अल्फाज कहीं ढूंढे जो समझ ना आए, कि मैंने एग्जामिनर को भी समझ ना आए। इंग्लिश तो लैंग्वेज ऐसी है, ये तो एंड ही नहीं इसका। ये तो अभी तक आप शेक्सपियर को पढ़ के देखें तो उसकी लैंग्वेज हम नहीं समझ सकते, मुमकिन इंग्लिश राइटर ने समझ सके, उसके भी वहां सलीस करके तो फिर पढ़ाया जाता है। तो चीजें ये हैं कि अच्छी जुबान का जो ताल्लुक है वो ये है, इट शुड बी सिंपल, देयर विल सिंपल सेंटेंसेस बट अंडरस्टैंडेबल, इट शुड बी लॉजिकल, इट शुड बी रेलेवेंट, इट शुड बी टू द पॉइंट एंड इट शुड बी इफेक्टिव। फिर हम अगली बात करते हैं कि फिर आप स्टडी किस वक्त करें। अब ये आ जाता है जी कि दिन के किस हिस्से में ज्यादा बेहतर है। तो मैं ये समझता हूं कि ये आप खुद सेल्फ एनालिसिस करें कि किस वक्त आप फोकस होकर किसी चीज को स्टडी कर सकते हैं। कुछ लोग होते हैं कि जी बिफोर गोइंग टू बेड, कुछ लोगों के लिए बेहतरीन टाइम जो कंसंट्रेशन का है या जहां उनकी क्रिएटिव फैकल्टीज ज्यादा बेदार होती हैं, चीजें जल्दी अब्सॉर्ब करती हैं, असिमिलेट करती हैं, चीजों को याद करना आसान हो जाता है, समझना आसान हो जाता है, उनको अर्ली इन द मॉर्निंग होता है, फजर की नमाज के बाद ये काम करते हैं। कुछ कुछ क्या करते हैं, जब दुनिया सो जाती है तो उस वक्त पढ़ते हैं, तो दैट इज ऑल्सो गुड स्ट्रेटेजी। वो एक स्टूडेंट से मैंने पूछा, भैया आप रात को क्यों स्टडी करते हैं, दिन को सोते हैं? कहते जी दिन को जो है ना डिस्टॉर्शंस बड़ी होती हैं, कोई विजिटर्स आ रहे हैं, टेलीफोन कॉल आ रही हैं, तो आप एक फोकस होकर और रिलैक्स होकर नहीं देख सकते, पढ़ सकते। मैं कह ये अच्छी स्ट्रेटेजी, तो आपने खुद एनालिसिस करना है कि वेदर इट इज गुड फॉर मी अर्ली इन द मॉर्निंग और इट्स गुड फॉर मी बिफोर गोइंग टू बेड। तो ये आपने ये टाइम का भी बड़ी अहमियत रखता है। फिर ये है कि कोई ना कोई न्यूज़पेपर आप पढ़ें, और इंग्लिश न्यूज़पेपर, और पर्टिकुलरली क्योंकि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के एक कैंडिडेट हैं तो जो एडिटोरियल पेज है उसमें एडिटोरियल इटसेल्फ के अलावा जो दो आर्टिकल होते हैं बड़े आम, तो वो एनालिसिस होते हैं और करंट अफेयर्स से रिलेटेड एनालिसिस होते हैं। तो आप डॉन ले लें या कोई और इंग्लिश का न्यूज़पेपर देख लें, तो उसमें ये है कि क्योंकि उसमें सोशल इकोनॉमिक दोनों और पॉलिटिकल तीनों किस्म के इश्यूज होते हैं, और ये आपको स्टडी करने चाहिए, आपकी इंग्लिश भी बनेगी। और फिर ये है कि स्टडी का अलग ये नहीं है कि आपने पढ़ लिया और फिर छोड़ दें। बेहतर स्टडी ये होती है कि आपने आर्टिकल पढ़ा, उसके बाद आपने एक तरफ करें और आप विजुलाइज करें, रिकॉल करें कि आपकी मेमोरी में गया क्या है, आपने रिपीट करना है। अगर आप उसको रिपीट ना कर पाए, बयान ना कर पाए, तो आपकी मेमोरी में इंस्क्राइब नहीं होगा, वो बहुत जल्दी आप भूल जाएंगे। यही वजह है कि आपने देखा है कि जिंदगी में हमने बहुत कुछ पढ़ा है, बहुत कुछ सुना है, लेकिन हमारा माइंड वो सारा रिकॉल नहीं कर सकता और ना बयान कर सकता है, क्योंकि ये टेस्ट सारे मेमोरी के टेस्ट हैं। तो बेहतर तरीका ये है कि जब भी आप किसी की बात सुने या कोई आर्टिकल पढ़ें, तो फिर उसको उसी वक्त आप रिकॉल करें, आंखें बंद करके उसको देखें कि दोबारा माइंड आपको दोहरा रहा है। अगर माइंड ने दोबारा दोहरा दिया तो यकीन करें कि वो काफी अरसा आपके जहन में फ्रेश रहेगा। फिर आ जाता है जी के चैनल। तो जहां तक स्टडी का तलक है, तो मैंने पढ़ने के अलावा जो विजुअल्स हैं, जो डॉक्यूमेंट्रीज हैं, जो मूवीज हैं या न्यूज हैं चैनल मीडिया पर, वो एक इंटरेस्टिंग वे है, उसमें आपका दिल भी लगता है, आप हल्के फुल्के रहते हैं, लेकिन आप यू आर गेटिंग नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन। तो मैं जाती तौर पर अल जजीरा चैनल बहुत पसंद करता हूं, तो उसमें दुनिया की न्यूज भी हैं और बैलेंस्ड एक चैनल है, तो उसमें डॉक्यूमेंट्रीज आती हैं और बड़ी बड़ी इंटरेस्टिंग है। तो अगर आप अफोर्ड कर सकें आपके पास, तो आप अल जजीरा चैनल देखें। और बाकी ये जो हमारी उर्दू चैनल में रोजाना मुजाकरे हैं पाकिस्तान के बारे में, सियासत के बारे में, इसमें बहुत ज्यादा वक्त लगाने की जरूरत नहीं है, चूंकि वो हमसे रिलेटेड उतनी चीजें नहीं उसमें होती। तो जो आम लोगों के मजे की, और आपको पता है जो सियासत में है, और बल्कि इन दिनों में सियासत से अवॉइड ही करें, कोई इमोशनल होने की ज्यादा जरूरत नहीं है। तो आप नॉलेज इकट्ठा करें, तो बात सारी नॉलेज की है, इंफॉर्मेशन की है,
तो CSS में जो दूसरे अल्फाज में मैं यूं कहूं कि ये आपका इसमें जो तरीका कार है वो यही है कि आपने नॉलेज इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करना है और उसको बयान करने का तरीका ढूंढना है। तो ये दो चीजें हैं, यही इन्वेस्टमेंट करें, एक साल आप लगाएं इस बात का, तो मैं समझता हूं कि एक साल काफी है। ये जो करंट ईयर है 2018, एक साल की मेहनत से इतना बड़ा रिवार्ड मैं समझता हूं कि कोई और बिजनेस ऐसा नहीं है या और कोई जिंदगी बनाने वाला शोभा या तरीका कार नहीं है। अगर कोई बंदा स्टडी का शौक रखता है तो और इल्म से उसकी दोस्ती और मोहब्बत है तो बेहतरीन तरीका कार यही है कि वो ये 18 में नॉलेज इकट्ठा करे, CSS करे। और मैं आखिरी बात ये भी बताऊं कि खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे आप अगर कामयाब ना भी होते तो मैं आपको बताऊं आपके पास इतना नॉलेज और इतनी इंफॉर्मेशन इकट्ठी हो जाएगी कि आप दुनिया के जिस भी फील्ड में जाएंगे यू विल बी डिस्टिंग्विश्ड एंड डिफरेंट फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द लॉट। क्योंकि CSS बंदे को बहुत पढ़ा देता है, ये बात करनी सिखा देता है, ये इल्म में इजाफा करता है, हिकमत और दानाई से लबरेज चीजें आपके सामने पेश करेगा जो अदरवाइज आपने नहीं पढ़नी होगी। तो लिहाजा ये जैसे कहते हैं ये लाएगा जाने वाली चीज नहीं है। तो फिर ये है कि आखिरी बात कि दुनिया में कोई भी आपने काम करना हो तो कामयाबी के लोग दो गुर बताते हैं। जैसे कहा जाता है जी के कहा गया था कि भी कामयाबी का ताल्लुक दो चीजों से है, एक इंटेलिजेंस से और दूसरा हार्डवर्क से। फिर उसके बाद क्या हुआ, जैसे आइंस्टाइन से भी ये चीज मनसूख की जाती है, उसने इंटेलिजेंस का लफ्ज उसमें से काट दिया, सिर्फ हार्डवर्क रहने दिया। हार्डवर्क प्लस हार्डवर्क इज इक्वल टू सक्सेस। तो मैं इसमें थोड़ा इजाफा करता हूं कि हार्डवर्क प्लस परसिस्टेंस, कि आप लगे रहें, जमे रहें, जान ना छोड़ें, पीछे लग जाएं। आप ये जो चीज है परसिस्टेंस, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जरा सा किसी ने कुछ नेगेटिव रिमार्क्स दिए या कोई अपने जाती मसाइल थोड़े से ऐसे पैदा हो गए तो दे गिव अप, तो फिर थोड़े अरसे बाद कहीं से करेज कलेक्ट की तो फिर शुरू कर दिया, फिर कोई हादसा हो गया तो कोई वजह बनी तो फिर छोड़ दिए। तो ऐसे बात नहीं है। तो आप अल्लाह को मदद लेकर और उससे दुआ करके तो इसके पीछे पड़ जाएं। तो परसिस्टेंस, जो स्टार्ट का लफ्ज मेरा डिटर्मिनेशन था और आखिरी लफ्ज मेरा परसिस्टेंस है, तो ये दो ऐसे औजार हैं, ऐसे वेपन हैं, तो इनको साथ लेकर आप चलें तो इंशाल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। तो आई एम हेयर टू हेल्प यू। थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग। गॉड ब्लेस यू ऑल।